जय माता की दोस्तों, महाकाली तंत्र चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैंने आप लोगों से कहा था कि मैं बटुक भैरव साधना लेकर आऊँगा, तो मैं आप सबको बटुक भैरव साधना लेकर आया हूँ आप सबके लिए। और ज़्यादा समय ना लेकर मैं आपको साधना के पूरा विधि विधान और आपको मंत्र भी देता हूँ। ठीक है दोस्तों, इस साधना को कोई भी कर सकता है। ये साधना रात को 8 बजे के बाद और 11 बजे से पहले होगी। इस बीच में आप साधना कर सकते हैं। और जिस मेरे भाई के गुरु हैं वो अपने गुरु को ये साधना के बारे में जानकारी देकर चलें कि गुरुजी हम ये साधना कर रहे हैं। और जिन मेरे भाई के गुरु नहीं हैं वो भगवान शिव को ही अपना गुरु मानकर इस साधना को शुरू कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और आपको मैं साधना की सामग्री के बारे में जानकारी देता हूँ। 5 गुलाब के फूल, 5 पेड़े, 4 लौंग के जोड़े, 2 जायफल, ये सामग्री है। और सबसे पहले भगवान बटुक भैरव की सामने फ़ोटो रख ले। और फ़ोटो रखने के बाद एक गोबर का कंड डालें। उसमें आहुति आपको देनी है। सबसे पहले आपको जो भी आपके घर के ऊत पितर हैं, घर के कुल देवता हैं, उनके नाम की 2 लौंग के जोड़े देने हैं। ठीक है दोस्तों, क्योंकि जब हम कोई साधना करने चलते हैं तो यदि घर के ऊत पितर, घर के कुल देवता राजी नहीं है तो बड़ी से बड़ी साधनाएं रोक देते हैं। तो सबसे पहले उनके नाम के 2 लौंग के जोड़े देने हैं और उनसे हाथ जोड़ के विनती करनी है कि जो भी मैं साधना करने जा रहा हूँ या कर रहा हूँ उसमें मुझे सफलता प्राप्त होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, उसके बाद बाबा बटुक भैरव के मंत्र पढ़ना है, जो मैं आपको स्क्रीन पे दिखाई देगा। ठीक है दोस्तों, उस मंत्र को पहले याद कर लेना है पूरा। फिर 4 लौंग के जोड़े हाथ में लेकर उस मंत्र को 7 बार पढ़कर अग्नि में दे देनी है लौंग के जोड़े। और फिर 2 जायफल लेनी है, वो देसी घी से आपको अग्नि में देनी है 7 बार मंत्र पढ़कर। ठीक है दोस्तों, फिर उसके बाद आपको 11 माला उसी जगह उसी स्थान पर करनी है और संकल्प लेके बैठना है कि मैं ये माला 11 माला कर उठूँगा, उससे पहले नहीं उठूँगा। ठीक है दोस्तों, और यही संकल्प आपको रोज़ जब भी आप पूजा पर जाओगे, जब भी आपको संकल्प लेना है कि मैं 11 माला से कम नहीं करूँगा। तो ये साधनाएँ आपको 31 दिन तक करनी है। पूर्णिमा की रात को शुरू होगी। ठीक है दोस्तों, इस साधना को शुरू करने से पहले बाबा काल भैरव के या बटुक भैरव के या बाबा की मतलब भैरव बाबा की तस्वीर के द्वारा जाकर मंदिर पर भोग चढ़ाएं। ठीक है, मीठे का। और उनसे विनती करें कि जो भी मैं साधना करने चाह रहा हूँ उसमें मुझे सफलता मिलनी चाहिए। और फिर रात को आकर घर पर साधना शुरू कर देनी है। और जो मंत्र है वो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। मंत्र को मैं इसलिए नहीं बता सकता अपने मुंह से, क्योंकि ये मंत्र मैं अपने शिष्य को ही दूंगा। क्योंकि यदि मैंने अपने मुंह से ये मंत्र बोल दिया तो इस मंत्र की आधी पावर तुरंत आप लोगों तक पहुंच जाएगी। तो इस मंत्र को मैं अपने शिष्य को ही दूंगा बोलकर, क्योंकि जब मेरा कोई शिष्य इस साधना करेगा तो उसके पास आधी पावर तुरंत आ जाएगी बाबा काल भैरव की। क्योंकि मैंने ये साधना सफल कर रखी है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और इसके जो भी अनुभव होंगे 11 दिन के बाद होंगे। यदि किसी मेरे भाई के गुरु हैं
तो वो अनुभव अपने गुरु को बता सकते हैं, वरना आप अपने अनुभव किसी को शेयर मत करना। या आपके पास आपको लगे कि कोई ज्ञानी है आपके पास जो पूजा के मामले में रुचि रखता हो, आप उसे अपने अनुभव बता सकते हैं। ठीक है दोस्तों, क्योंकि जो हम अनजान आदमी होते हैं, मान लो जो इस चीज़ के बारे में नहीं जानते और वो साधना कर रहे हैं, अरे यदि वो किसी जानकार को जो इस लाइन में है उसे बताएं तो वो थोड़ा ज्ञान उन्हें देते हैं और सपोर्ट करते हैं कि इस चीज़ को ऐसे नहीं ऐसे करो, तो वो तो जानकारी मिल जाती है। और आप लोग मुझसे भी संपर्क कर सकते हैं, मुझे भी बता सकते हैं, वरना ठीक है दोस्तों, हर किसी को अनुभव अलग अलग होते हैं। किसी को कैसे अनुभव होते हैं, किसी को कैसे होते हैं, तो अनुभव कभी भी किसी को एक से नहीं होते। ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ अगली वीडियो में। जय माता की।